Good morning, friends. Welcome once again for the topic of current electricity physics. So yesterday I have tried to explain you about the resistance of a conductor. Ohm's law also we have discussed, and we have also discussed the resistivity. But yesterday we discussed in the form of the definition, how the formulation will be done, what is the SI unit, and I started with some relation of the resistance and the length area of cross section. In that, yesterday we studied note 1 and note 2. Note 1, what we studied is that if for a particular conductor, if you are increasing its length, means if we are stretching the conductor, conductor ko apne stretch kiya, to kya hota hai? To length agar n times increase karte hai, to humne kya padha hai? Agar length n time increase kiya, to humara resistance kaise hota hai? N square into R. Matlab, jitne time, agar length apne double kiya hai, to 2 to the 4, to final resistance will be 4 into initial resistance. Length apne triple kiya, तो फाइनल रेजिस्टेंस विल बी 3 का स्क्वायर 3 9 इनटू आर वो बन जाए. और ये वीआईएमपी आपको प्रॉब्लम के लिए मैंने बोला था, इट विल बी हेल्पफुल फॉर योर प्रॉब्लम. तो बेटा दोस्तों, अभी ये होने के बाद आई विल बी ट्राइंग टू शूट डिफरेंट सेशन फॉर द प्रॉब्लम सॉल्विंग, बिकॉज एज वी हैव द स्मॉल पोर्शन ऑफ टाइम दिस मंथ, it is very difficult to cover each and everything in this lecture only. So you don't worry about that. I will be making some different video for the problem solving, extra video. Aur ho sake to aaj ke aaj hi aapko wo video mil jayega. To video dekh ke aap problem solve karne ka try karo. Main aapko PDF bhi bhejunga. PDF mein aapko sab problem diya hoga, unme se selected problem aapko board pe solve karke dikhayenge, aur kuch kuch problem aapko होमवर्क करने के लिए बताएंगे, तो वो आपको इसके बाद करना होगा. तो अपने दिए हुए टाइम स्लॉट में वो आप मैनेज करो. पहले ये लेक्चर देख के पूरा कर लो, पहले वाले लेक्चर भी रिवाइज करो आज, अगर बाद में टाइम हो तो रिवाइज करो, और अगर ये होने के बाद टाइम बचता है तो वो प्रॉब्लम सॉल्विंग का आज के आज कर डालो, नहीं तो आज देख के बाद में मेरे को पूछो. दैट्स नॉट अ बिग प्रॉब्लम, बट यू हैव टू स्टार्ट विद दैट प्रॉब्लम सॉल्विंग, बिकॉज फॉर अवर major test, next major test will come, so for that we have to be ready with that. So MCQ and all that also I will provide you. So we will start with the new session, new note, and one more I told you that R dash is equal to R upon n raised to 4. ये किसके लिए मैंने बताया? अगर आपको उसका radius में increase किया, ऐसा दिया, area of cross section अभी तक नहीं दिया. तो अभी आज today we will first start with if we will increase the area of cross section of the given conductor, to kya hoga, what will happen. Matlab, first the conductor is like this, suppose L is its length and AB its area of cross section. Now if I will make it widen such that its area of cross section increases, thoda kya ho jayega? As I told you, V is equal to AL is equal to constant A. So, agar volume of the conductor is constant A, so A will be inversely proportional to L, or L will be inversely proportional to A. So, agar main area of cross section increase karta hun, if I am increasing the area of cross section, then my length will go on decreasing. Jaise humne pehle do note mein kiya tha, to waise mera length kam ho jayega. Area of cross section बढ़ जाएगा, so ये आपको ध्यान में रखना है. So we will go for doing that. So if I increase the area of cross section, then what will happen? That we will see now. Increase in area of cross section. Suppose A1 initial area of cross section, L1 initial length, बराबर. Then R1 initial
रेजिस्टेंस, और मैंने अभी क्या A2 फाइनल एरिया, अब ये कितना किया है, इंक्रीज इन एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन n टाइम्स, सो क्या मैं लिख सकता हूं A2 इज इक्वल टू n इनटू A1, A2 विल बी इक्वल टू n इनटू A1 अगर मैंने किया तो L2 फाइनल लेंथ आई कैन कॉल इट एज, एंड R2 इज द फाइनल रेजिस्टेंस, तो ये हो गया। Now A2 is n into A1, and what we are knowing that A is inversely proportional to A, so L, तो क्या मैं लिख सकता हूँ इससे, A2 by A1 will be equal to n by 1, अगर A2 by A1 n by 1 है, then L2 by L1 will be 1 by n, उसके उल्टा आएगा क्योंकि वो inversely proportional है, so I got L2 by L1 as 1 by n, कल जैसे बताया था वैसे। Now what we will do, then R is equal to rho into L upon A, that you are knowing, what is the formula, R is equal to rho into L upon A, अगर R is equal to rho into L upon A है, तो मेरा R2 कितना बन जाएगा, rho L2 upon A2, R1 कितना बन जाएगा, rho L1 upon A1, तो अगर मैं ratio ले लूँ का, number 1, and number 2 ka, so from 1 and 2 what we will get, from 1 and 2 what we will get, aapko milega R2 by R1 will be equal to, usko directly ratio lete hai, rho L2 upon A2 multiplied by A1 upon rho L1, to ye rho cancel ho gaya, to mere ko kya mil gaya, L2 A1 upon L1 A2. Now we are having L2 upon L1 and A1 upon A2. So if A2 upon A1 is n by 1, A1 by A2 will be 1 by n, and L2 upon L1 directly it is 1 by n. So it will be 1 by n multiplied by 1 by n. So ek kitna ban jayega, 1 by n square ban jayega. So aapka kya ho jayega? R2 will be R1 upon n square. In general, R dash and R के टर्म में कैसे लिखेंगे, R dash is equal to R upon N square. So suppose if the area of cross section has increased 2 times, suppose I am taking the example of this, if area of cross section has increased 2 times, so what will be the impact on resistance, 2 to the 4, so resistance, final resistance will be initial resistance divided by 2 square, matlab initial resistance upon 4. So if area of cross section is increased n times, 2 times, 3 times, agar 2 time kiya to kitna ban jayega, r by 4, 3 time kiya to r by 9, 4 time kiya to r by 60, itna kam ho jayega. So increasing the area of cross section decreases the resistance if volume is kept constant. So 3 things we got. So what we got? So first note, we got R dash is equal to N square R. This is for length. Just abhi pata kiya, R dash is equal to R by N square. This is for area of cross section. Or R dash is equal to, kal humne kiya tha, R upon N raised to 4. Ye isko bolte hai, uska radius. So here you may get, length agar aap bada rahe ho, if you are increasing the length of the conductor, its resistance will also increase, because it is n square multiplied by r, directly you are multiplying that, but if you are increasing the area of cross section, it is divided by n square, so your resistance will decrease. If you are increasing the radius, your resistance will decrease. So we can say that if keeping mass constant, if you are increasing the length of the conductor, then its resistance increases, and if you are decreasing the length of the conductor, its resistance decreases, direct proportion. By keeping mass constant, if we are increasing the area of cross section of the conductor, then its resistance decreases. By keeping mass constant, if you are increasing the area of cross decreasing the area of cross section, it will increase, and increasing the area of cross section
it will decrease. Then, by keeping mass constant, if you are increasing the radius, resistance will decrease. If you are decreasing the radius, resistance will increase. Most probably, the problem solving, the problems, much more problems will be depending on this formula. So, this is very important. So, ये जो मैंने आपको derive करके दिखा है, ये तीन चीज आपको ध्यान में रखना होगा. 1, 2 and 3. These problems write in your notebook. I may ask you to see your notebook also. Yesterday also I asked for some students, but they have not sent me the snap of the notebook. So, beta, don't do like that. If I am calling you, some students are giving me reply. If I am asking for the snaps of the notebook, then give me the snaps of the notebook. So, I will be able to understand whether you are writing correctly, you are writing, what points you wrote, like that. Some example, like 1-2 snaps you may send, not all. I also know that it is difficult to send the snaps, all snaps. So, ek do snap jo pooch raha hai, unka save karne ka, aur aapka regularly iska note banao. So, abhi note 1, note 2 or note 3 we have completed. Now, we will go for, again, the resistivity. Yesterday, we have studied the Ohm's law. In that, we have studied that, what we have studied? If the physical state of the conductor remains the same, the current through the conductor is directly proportional to the potential difference applied across its two ends. So, kal humne uska formula derive kiya hai. Usme humne resistance ko define kiya. R ko kaise define kiya? ML upon N square A tau. ये कैसे किया आपको कल मैंने दिखाया है. तो अगर ML upon N square A tau किया है तो इसमें से मैं क्या बोला, length and area of cross section. Resistance is directly proportional to length and inversely proportional to area of cross section. जो कुछ बचता है उसको मैंने बोला था resistivity, M upon N square tau. So this is called as the resistivity that we have discussed in the last lecture. Now we will go for explaining much in detail of the resistivity. So this is the resistivity, or isko hi bolte hain, maine kal bataya tha aapko, specific resistance. So this one is very important. To abhi SI unit of resistivity kya aayega wo dekhte hain. SI unit, तो ये फॉर्मूला यूज करने का नहीं है आपको. डायरेक्टली यहां से क्या फॉर्मूला मिलते हैं, R is equal to rho into L upon A implies rho will be RA upon L. तो रेजिस्टेंस का यूनिट क्या है, तो यहां पे वो rho is equal to RA upon L. R का यूनिट क्या है, ओहम. एरिया का यूनिट मीटर स्क्वायर, लेंथ का यूनिट मीटर. तो मीटर स्क्वायर, मीटर ने मीटर स्क्वायर को काटा, सो वी आर गेटिंग ओहम मीटर. So, SI unit kya ban jayega? SI unit will be ohm meter. CGS kya ban jayega? Ekdam simple hai. Ohm centimeter. Okay. Are getting my point? Iske saath saath aapko resistance or resistivity ka dimension bhi yaad karna hoga. To aapko aapke NCERT mein diya hai, wo aapke notebook mein note down karo aur kal mujhe aap uska update karo. Are getting my point? Aapko kuch to thoda work hona chahiye, reading hona chahiye. इसके लिए मैं इधर बोर्ड पे नहीं बता रहा हूं, एकदम सिंपल है वो. ये फॉर्मूला देख के रेजिस्टेंस का आप डायमेंशन निकालो. एरिया का डायमेंशन मालूम है आपको L2, लेंथ का मालूम है L1. तो ये डायमेंशन से आप रेजिस्टिविटी का डायमेंशन फाइंड आउट करो. उससे पहले आप रेजिस्टेंस का भी डायमेंशन फाइंड आउट करो. तो आपके लिए क्या काम क्या है, होमवर्क दे के रखता हूं आपको. डायमेंशंस ऑफ कौन कौन से, क्या क्या करने हैं आपको डायमेंशन के लिए. नंबर 1 करंट, देन पोटेंशियल, देन रेजिस्टेंस, देन रेजिस्टिविटी. ये 1, 2, 3, 4, दिस फोर थिंग्स डायमेंशन आई विल आस्क यू टू फाइंड आउट. सो आपके अपने नोटबुक में उसको नोट डाउन कर लो, और वो कैसे आता है वो भी जरा देख लो. क्योंकि आई के लिए आपको जो MLT होता है, उसमें से आपको ए
ए आता है करंट के लिए, ए नहीं तो सी बोलते हैं, सी मतलब चार्ज। तो अगर ए लिखते हो आई इज इक्वल टू क्यू अपॉन टी, सो क्यू विल बी इक्वल टू आई इंटू टी। अगर क्यू के फॉर्मेट में लिखते हो तो आई टी, मतलब टी यहां पे ऐड हो जाएगा और इधर लिख लोगे आप ए का, और अगर आई के फॉर्मेट में लिखते हो तो टी से डिवाइड करना होगा जो कुछ है वो, और वो करके आप देख लो। अगर आता नहीं है देन यू मे आस्क मी फॉर द सेम, आई विल हेल्प यू, नो प्रॉब्लम, बट ट्राई फॉर गेटिंग द डायमेंशन, दैट इज योर होमवर्क। कैन वी गो फॉर द नेक्स्ट? सो अभी क्या हमने देखा है, एसआई यूनिट ऑफ द रेजिस्टिविटी। नाउ वी विल गो फॉर फाइंडिंग आउट द फैक्टर्स ऑन विच रेजिस्टिविटी ऑफ द पर्टिकुलर कंडक्टर डिपेंड्स। जैसे हमने देखा रेजिस्टेंस कौन सी चीज पे डिपेंड करता है, तो वो लेंथ, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, मटेरियल, मटेरियल मतलब वो सब, एंड टेम्परेचर, उन चीजों पे डिपेंड करता है। नाउ वी विल गो फॉर कैलकुलेटिंग ऑन विच फैक्टर द पर्टिकुलर रेजिस्टिविटी ऑफ द गिवन मटेरियल ऑफ द कंडक्टर डिपेंड्स। शैल वी स्टार्ट? ओके, सो वी हैव अगेन द फॉर्मूला R is equal to ML upon N square A tau, और resistivity का formula कितना आएगा आपका, resistivity का formula आएगा M upon N square tau। So यहां से हम लिख लेंगे factors on which resistivity of conductor depends, factors on which resistivity of the conductor depends। तो पहले तो m का क्या है, ये फैक्टर नहीं है तो इधर इसको इधर लिख लेता हूं। m क्या है, मास। n क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ई क्या है, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज। एंड टाउ क्या है, रिलैक्सेशन टाइम। टाउ क्या बन जाएगा आपका, रिलैक्सेशन टाइम। नाउ here if m is equal to constant and tau, tau to constant hi hota hai, lekin main likh deta hu tau is equal to constant, agar m ko aur tau ko constant rakha aapne to aapko kya milta hai, you get your rho is inversely proportional to e square n square। to e square to aapka स्क्वायर भी कांस्टेंट है क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक चार्ज नहीं बदलेगा, n, रो इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू n। तो n क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो इसको हम बोलते हैं, अभी खाली नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स लिखने से अच्छा है इसको बोलते हैं पर यूनिट वॉल्यूम। तो अब ये मैथमेटिकल हो गया, बताने के लिए मैंने आपको बताया था नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, बट लेकिन यहाँ पे अभी एक्सप्लेन करने के लिए अगर मैंने इसको लिखा तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर यूनिट वॉल्यूम, एक यूनिट वॉल्यूम में कितने इलेक्ट्रॉन उसके होते हैं, इफ दैट इज द नंबर n, देन रो इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू n। सो इफ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर यूनिट वॉल्यूम, आई विल नॉट राइट दैट ऑल बिकॉज इट विल टेक मच टाइम। If number of electrons per unit volume will increase, then rho decreases. And if number of electrons per unit volume decreases, then rho increases. Or ye kaun se electron dekhne ka? Which are these electrons? These are free electrons. Are you getting the point? Now हमारे पास दो है, एक है अपना मेटल्स मतलब कंडक्टर्स,
फॉर एग्जाम्पल कॉपर, एल्यूमिनियम एटसेट्रा। और दूसरा है इंसुलेटर्स, जो हीटिंग इफेक्ट वगैरह करते हैं। तो इसमें आएगा आपका नाइक्रोम आएगा, मतलब कोई कोई भी जिसमें से इलेक्ट्रॉन का फ्लो कम आता है। तो अभी आपको समझ में आएगा, राइट नाउ यू विल गेट द आइडिया हाउ अवर एक्सपेरिमेंट्स वी आर डूइंग इन द लैबोरेटरी एंड दिस नाइक्रोम वायर हीटिंग इफेक्ट ऑफ हाउ दिस ऑल आर connected actually with the resistivity and how we are getting the read of this resistivity to find out the resistance and then how we can get the evidence for the conductors, what is their resistance, what is their resistivity, and for the insulator what is their resistance and what is their resistivity. So pehle lete hain conductors. To beta agar maine conductor liya तो कंडक्टर में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बहुत होते हैं, लार्ज नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ये सब आपको मालूम है। मतलब कंडक्टर का रेजिस्टिविटी कम रहेगा, इंसुलेटर का रेजिस्टिविटी ज्यादा रहेगा, ये सब आपको मालूम है। लेकिन हाउ इट एक्चुअली कम्स आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता है तो बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। खाली ये मालूम होने से कुछ नहीं होता है, ये कैसे आता है, हाउ इट कम्स, दिस इज द प्रूफ। सो इफ इट हैज लार्ज नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ऑफ कोर्स एन इज मोर, ओके एन इज लार्ज, तो रो विल बी लेस और लो। सो द कंडक्टर हैज लो रेजिस्टिविटी, conductors has low resistivity because they contain large number of free electron. On the other hand, if you'll go for calculating resistivity for insulators, तो insulator में क्या होगा, less number of free electrons, conduction के लिए उनको electron मिलेगा नहीं है। तो for insulators they have less number of free electrons. अगर insulator के लिए less number of free electron है तो क्या हो जाएगा, for insulators therefore as n less rho will be higher. So insulator have high resistivity. तो पहले हमने पता किया कंडक्टर के लिए लो रेजिस्टिविटी, इंसुलेटर के लिए हाई रेजिस्टिविटी, ओके। दूसरा चीज ये दो किया, तो फैक्टर्स ऑन विच रेजिस्टिविटी ऑफ द कंडक्टर डिपेंड्स, पहले फैक्टर कौन सा है मेरा, सो फर्स्ट फैक्टर आई गॉट, शैल आई रब दिस, यू जस्ट नोट डाउन दिस, पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन एंड आई विल गो फॉर द नेक्स्ट, ओके। तो पहले कौन सा फैक्टर मैंने लिया नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। सो नंबर वन मैं बोल सकता हूं रेजिस्टिविटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू नंबर, इसको पूरा लिख सकता हूं, नंबर डेंसिटी ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन। तो अगर नंबर डेंसिटी बढ़ जाए रेजिस्टिविटी कम होता है, घट जाए तो रेजिस्टिविटी बढ़ता है। तो इसके लिए मैं एक ब्रैकेट में ये भी लिख सकता हूँ, कंडक्टर का रेजिस्टिविटी कैसा होता है, कंडक्टर का रेजिस्टिविटी लो एंड इंसुलेटर्स का रेजिस्टिविटी हाई। ये पहली बात। अभी दूसरी चीज, रो का फॉर्मूला क्या है, एम अपॉन एनी स्क्वायर टर्म। सो देयर इज नो एग्जिस्टेंस ऑफ एल एंड ए, यहां पे कहीं पे भी आपको लेंथ एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दिख रहा है, नहीं दिख रहा। तो रेजिस्टिविटी एल एंड
कल मैंने बताया था, कल या परसों बताया था मैंने कि दे विल आस्क यू दैट इफ द लेंथ ऑफ द कंडक्टर इज इंक्रीज्ड और डिक्रीज, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इंक्रीज डिक्रीज, व्हाट विल बी इंपैक्ट ऑन द रेजिस्टिविटी. तो मैंने बताया था रेजिस्टिविटी इज द कॉन्स्टेंट प्रॉपर्टी फॉर द मटेरियल, इट डजेंट डिपेंड ऑन दिस. सो रो डजेंट, रो इज इंडिपेंडेंट ऑफ एल एंड ए. एल एंड ए के ऊपर रो डिपेंड नहीं करता. नेक्स्ट थिंग, थर्ड, ये जो टॉ है, रो इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टॉ. तो अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे घटाएंगे, टॉ के ऊपर इंपैक्ट होता है, वो बढ़ जाता है घट जाता है डिपेंडिंग ऑन टॉ. सो इंक्रीजिंग द रिलैक्सेशन टाइम डिक्रीजेस द रेजिस्टिविटी, एंड डिक्रीजिंग द रिलैक्सेशन टाइम इंक्रीजेस द रेजिस्टिविटी, एंड टॉ डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर. देखो, यहां पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स है, दे आर रैंडमली मूविंग हियर एंड देयर. ओके, नाउ इफ टी, सॉरी टेम्परेचर, हाँ टेम्परेचर टी, इफ टी इज इंक्रीज्ड क्या हो जाएगा? टेम्परेचर इंक्रीज किया तो क्या हो जाएगा? थर्मल एजिटेशन, आपको मैंने बताया है थर्मल एजिटेशन हो जाएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन्स विल गेट एक्स्ट्रा एनर्जी. अगर उनको एक्स्ट्रा एनर्जी मिल जाता है तो वो जोर से भागने लगेंगे, दे विल स्टार्ट मूविंग फास्ट. वन मिनट, they will start moving fast. अगर वो fast move करने लगते हैं तो time between successive collision कम हो जाएगा. So if T increases, then my tau will get decrease. तो अगर tau decrease हुआ तो मेरा resistivity क्या हो जाएगा? Increase कर जाएगा. So resistivity is directly proportional to temperature. लेकिन इस चीज पे भी कंडक्टर्स, इंसुलेटर्स और सेमीकंडक्टर्स, ये तीन पार्ट होते हैं. ये एक जनरल हुआ, दिस इज द जनरल स्टेटमेंट दैट रो इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर. तो अपना ग्राफ कैसे होना चाहिए? एक्चुअली रो वर्सेस टी का ग्राफ स्ट्रेट होना चाहिए, बट ग्राफ वैरीज, ग्राफ वैरी करता है फॉर, इसको ए बोलता हूं, इसको बी बोलता हूं और सी बोलता हूं, ए बी एंड सी. तो ए बी एंड सी के लिए ये आपका ग्राफ वैरी करता है. दिस इज नॉट लाइक दैट, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो दैट वंस वी विल सॉल्व द प्रॉब्लम एंड ऑल, वी विल गो फॉर डूइंग द सेम. सो दिस वेयर द प्रॉपर्टीज, द फैक्टर्स ऑन विच resistivity of a any conductor depends. Now we'll go for the next. Next mein kya hai aapka? Haan, aur ek cheez hai, aap mere ko bhi yaad hai, wo main padhana bhul gaya aapko. ये रेजिस्टेंस का, रेजिस्टिविटी का डेफिनेशन कैसे करेंगे? तो डेफिनेशन करने के लिए हमने क्या लिखा था? रो इज इक्वल टू आर इनटू ए अपॉन एल. तो इफ एल एंड ए आर मेड वन, दैट इज यूनिट, तो रो कैसे बन जाएगा? आर बन जाएगा. सो रेजिस्टिविटी और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस कैसे डिफाइन कर सकते हैं वो भी लिख के देता हूं. रेजिस्टिविटी का डेफिनेशन, इट इज, ये लिख के लो, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इट इज द रेजिस्टेंस ऑफ अ कंडक्टर
यूनिट लेंथ एंड यूनिट एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ये हो गया आपका डेफिनेशन फॉर रेजिस्टिविटी। तो रेजिस्टिविटी क्या है? इट इज द रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर ऑफ यूनिट लेंथ एंड यूनिट एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो अगर मैंने यूनिट लेंथ का और यूनिट एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का मतलब आइडियल कंडक्टर लिया, तो उसका जो कुछ रेजिस्टेंस है दैट विल बी एग्जैक्टली इक्वल टू इट्स रेजिस्टिविटी। सो दैट वॉज ऑल अबाउट द रेजिस्टिविटी। नेक्स्ट इन द नेक्स्ट वीडियो वॉट एवर इट इज देयर वी विल गो फॉर द प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑफ दिस ऑल, मीन्स वॉट एवर द प्रॉब्लम्स आर देयर स्टार्टिंग फ्रॉम यूर करंट एंड ऑल, देन ड्रिफ्ट वेलोसिटी, करंट डेंसिटी, रेजिस्टिविटी, ईच एंड एवरी प्रॉब्लम वी विल ट्राई टू सॉल्व। लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट पॉइंट। अभी हम दूसरा एक फिजिकल क्वांटिटी पढ़ लेते हैं दैट्स वेरी कनेक्टेड टू द रेजिस्टिविटी एंड दैट इज कॉल्ड एज द कंडक्टिविटी समटाइम्स वी कैन ऑल्सो कॉल्ड एज द कंडक्टेंस। उसको कैसे दिखाते कैसे उसको कैन बी शोन बाय लेटर सिग्मा। सिग्मा सिग्मा इज अ कंडक्टिविटी और कंडक्टेंस। सो कंडक्टिविटी इज रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी। एकदम सिंपल है। अपना सिग्मा कैसे बन जाए, सॉरी सिग्मा कैसे बन जाएगा, वन बाय रो। सो क्या मैं लिख सकता हूं, मटेरियल हैविंग हायर रो विल हैव लो कंडक्टिविटी एंड मटेरियल हैविंग लोअर रो विल हैव हायर कंडक्टिविटी। सो मटेरियल हैविंग लो रेजिस्टिविटी हैव हाई कंडक्टिविटी। बराबर है, कंडक्टर्स का रेजिस्टिविटी कैसा है, लो है, मतलब उनका कंडक्टिविटी कैसा है, ज्यादा है। इतना भी सिंपल है। एंड वाइस वर्सा मतलब मटेरियल हैविंग हाई रो दे विल हैव लो सिग्मा, मतलब मटेरियल हैविंग हाई रेजिस्टिविटी विल हैव लो कंडक्टिविटी। और पहले हमने लिया था लो रेजिस्टिविटी विल हैव हाई कंडक्टिविटी। ओके, ये तो हो गया कंडक्टिविटी का डेफिनेशन। तो उसका फॉर्मूला कैसे करेंगे, रो कैसे है अपना, एम अपॉन एनी स्क्वायर टाउ। तो इसीलिए मेरा कंडक्टिविटी कैसा बन जाएगा, एनी स्क्वायर टाउ अपॉन एम बन जाएगा। ये फॉर्मूला बनता है कंडक्टिविटी का, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बन गया ये आपका कंडक्टिविटी का। नाउ इसका ऐसा यूनिट, तो ऐसा यूनिट के लिए यहाँ पे मैंने जगह छोड़ा है, उधर लिखते हैं हम। फॉर द एसआई यूनिट ऑफ कंडक्टिविटी, ओके, रेजिस्टिविटी क्या आता है, रेजिस्टिविटी आता है आपका ओहम मीटर। तो उसका उल्टा, वन बाय ओहम मीटर, तो उसको बोलते हैं एम एच ओ, दैट इज वन बाय ओहम मीटर। तो इसको बोलते हैं एम एच ओ, और इसी को नाम दिया है सीमन, इसी को नाम दिया है सीमन। उसको एम एच ओ भी बोल सकते हैं, वन बाय ओहम मीटर, और इसको ऐसे भी लिख सकते हो ओहम मीटर इनवर्स, कैसे भी लिख सकते हो, बोलते हो आप, बोल सकते हो आप एम एच ओ, बोल सकते हो वन बाय ओहम मीटर, बोल सकते हो
ओहम मीटर इनवर्स बोल सकते हो, उसका नाम क्या है बता दे उसको, सीमन बताते हैं उसको, दैट इज कॉल्ड एज द एसआई यूनिट ऑफ द कंडक्टिविटी. सो दिस वॉज ऑल अबाउट द कंडक्टिविटी ऑफ द गिवन मटेरियल. सो अप टिल नाउ वी हैव डिस्कस्ड द फॉर्मेशन फॉर ओहम्स लॉ, रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी, कंडक्टिविटी, ये ऑल दिस ऑल वी हैव डिस्कस्ड. ओके, नाउ वी विल ट्राई टू गेट द आइडिया, डीप आइडिया विद दिस. सो अभी हम कुछ कुछ ग्राफिकल क्वेश्चंस का स्टडी करते हैं. ग्राफ दिया है. नाउ इन दिस ग्राफ, द ग्राफ इज ऑफ वी वर्सेस आर एंड यहां पे आपको ऐसे दो मटेरियल दिए हैं, मटेरियल वन एंड मटेरियल टू. सो व्हाट इज दिस, दिस इज अ ग्राफ ऑफ graph of two materials of equal L and A and graph kaisa hai, V versus I. To ye jo diya hai aapko graph, this is a graph of two materials of equal L and A, V versus I. To voltage versus current ka graph aapko दिया है. आपको मालूम है V इज इक्वल टू आई आर, सो R विल बी इक्वल टू V अपॉन I विल बी द स्लोप ऑफ ग्राफ. R कैसे बनता है, R इज इक्वल टू रो इन टू एल अपॉन ए विल बी इक्वल टू स्लोप. तो पहले मटेरियल के लिए कितना बन जाएगा, R1 will be rho 1 into L upon A, क्योंकि L and A constant रखा है, same रखा है, तो L A ही दिखते हैं उसको, and R2 will be equal to rho 2 into L upon A. तो क्या पूछते हैं, question पूछते हैं आपको, number 1, which material has more resistance, और दूसरा पूछते हैं which material has more resistivity. Now you'll get the idea, if L and A are constant then rho is directly proportional to slope, so जिसका slope ज्यादा होगा उसका resistivity ज्यादा, और जिसका slope कम होगा, the material one for which the slope will be more will have more resistivity, and the material one for which slope will be less will have less resistivity. The same way, the material for which slope is more higher will have more resistance, higher resistance, and the material for which slope is less will have less. Okay, yahan pe slope kiska zyada hai, iska slope aur iska slope. तो स्लोप वन इज ग्रेटर देन स्लोप टू, यहां पे क्या है आपका, यहां पे स्लोप वन इज ग्रेटर देन स्लोप टू, हियर स्लोप वन इज ग्रेटर देन स्लोप टू. तो यहां पे क्या हो जाएगा, आर वन विल बी ग्रेटर देन आर टू. दूसरा क्या बन जाएगा, रो वन विल बी ग्रेटर देन रो टू, आपका दोनों भी बन जाए. तो इन दिस वे वी कैन यूज द ओहम्स लॉ, we can use the Ohm's law to calculate, to solve such type of problems. So now they may ask you different different type of problems. यहाँ पे ही ये अगर यहाँ से चालू होता है तो intercept मिल गया आपको,
तो वो चीजें आपको ध्यान में रखने का जरूरत नहीं, लेकिन बट दिस स्लोप्स यू हैव टू कीप इन माइंड। तो यहाँ पे अगर आपने स्लोप लिख दिया, स्लोप क्या आता है आपका, हाँ तो ग्राफ का स्लोप। तो दूसरी चीज, तो यहां से तो एक ये मैंने बता दिया आपको क्या हुआ, अगर इफ द स्लोप इज मोर द रेजिस्टेंस विल बी मोर एंड स्लोप एंड रेजिस्टिविटी इज मोर एंड इफ द स्लोप इज लेस देन रेजिस्टिविटी विल बी लेस। और स्लोप आपका क्या बन जाएगा, स्लोप के लिए का फॉर्मूला भी बन जाए, जो रेजिस्टिविटी है, अगर रेजिस्टिविटी है तो वो बन जाएगा एम अपॉन एनी स्क्वायर टाउ। तो स्लोप का वैल्यू कितना आएगा, एम अपॉन एनी स्क्वायर टाउ। सो क्या मैं लिख सकता हूँ, वी अपॉन आई इज इक्वल टू एम अपॉन एनी स्क्वायर टाउ, दैट विल बी योर रेजिस्टेंस और दैट विल बी योर रेजिस्टिविटी। अगर ये एल कांस्टेंट रखा तो ये आपका क्या बन जाएगा, रेजिस्टेंस बन जाएगा, ये पूरा आपका रेजिस्टेंस बन जाएगा और उसमें से ये जो है ये आपका रेजिस्टिविटी बन जाएगा। सो दैट वाज ऑल अबाउट द ग्राफिकल क्वेश्चंस व्हिच मे बी आस्क्ड फॉर यू। सो आई विल फाइंड सम क्वेश्चंस एंड आई विल गिव यू दोज क्वेश्चंस, सो यू मे सॉल्व दोज क्वेश्चंस एंड वी विल गेट द आइडिया अबाउट दैट। So that was all about the Ohm's law, resistance and resistivity. So one more thing is there, in which sometimes they are asking you, the conductor is cut. So note 3 तक हमने पढ़ा था, जो अब note 3 तक लिखा है आपने पीछे, तो note 4 भी लिख के लो। If the conductor is cut into two pieces, तो ये पूरा कंडक्टर है, इसको मैंने कट कर दिया, ये एल है, टू इक्वल पीसेस बोलते हैं इसको। सो वॉट विल बी new resistance of each piece? तो a तो constant रहेगा, तो initial क्या हो जाएगा, initial लिखते हैं a1 is equal to a and l1 is equal to l, finally क्या होगा, final a2 will answer once again a, क्योंकि area of cross section उसका change नहीं किया है, and L2 will be L by 2 हो गया। तो अभी आपने फॉर्मूला क्या है, R1 is equal to rho into L upon A, okay, R2 will be rho into L1 upon A1, L2 upon A2, so R2 upon R1 will be equal to rho L2 upon A2 multiplied by A1 upon rho L1। तो कितना बन जाएगा बेटा, R2 by R1, ये कितना बन जाएगा, रो तो चला जाएगा, L2 by L1, L2 कितना है, L by 2, तो इधर लिख के लेता हूँ, L2 A1 upon L1 A2, L2 कितना है अपना, L by 2, A1 कितना है, A है, L1, L1 को तो L बोलेंगे, initial length, और A2 भी ये कितना है, A, A को A ने काटा, तो ये बन जाएगा L upon 2L. So R2 upon R1 will be 1 by 2. तो यहाँ पे if it is cut into two parts, तो आपका क्या आएगा, आपका R2 will be R1 upon 2. Here इसका जनरल लिखते हैं, जनरल में क्या आएगा, जनरल में if cut into n parts, देन यहाँ पे कितना हो जाएगा, L2 will be L upon N, L2 will be equal to L upon N, इसके इसका मतलब कितना हो जाएगा, R2 will be equal to R1 upon N, मेरा रेजिस्टेंस कितना बन जाएगा, R2 will be R1 upon N। सो नोट 4 के लिए क्या लिख सकते हैं हम, अभी अपना डैश के टर्म में
आर डैश इज इक्वल टू आर अपॉन एम, उसको कट किया था. आर यू गेटिंग द पॉइंट? सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ विल गो फॉर कैलकुलेटिंग सम मोर थिंग्स, दैट इज नोट फोर, नोट फाइव. नोट फाइव में क्या करेंगे आपको, आपको यू आर नोइंग द सीरीज एंड पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ टू रेजिस्टर्स. वो तो आपने पढ़ा है, सीरीज में क्या होता है, पैरेलल में क्या होता है. नाउ व्हाट दे विल गिव यू, दे विल गिव यू टू कंडक्टर्स, से डिफरेंट कंडक्टर्स और सेम कंडक्टर्स. अभी मैं आपको डिफरेंट कंडक्टर का करके दिखाता हूँ. सेम कंडक्टर के लिए आप रो कॉन्स्टेंट कर सकते, वो दिखाते. सो नोट फाइव, ये अगर आपने लिखा नहीं है देन जस्ट टेक अ पिक और पॉज इट एंड नोट डाउन इफ यू वॉन्ट. ऑफकोर्स इफ यू आर ओके टू रेडी टू ग्रास्प इट देन नो प्रॉब्लम. सो आई एम वेटिंग फॉर अ वाइल. ओके, सो नाउ वी विल गो फॉर नोट फोर. नोट फोर, सीरीज एंड पैरेलल कनेक्शन ऑफ कंडक्टर्स. तो नंबर वन ए सीरीज और बी में लिखते हैं पैरेलल. तो सपोज ये है मेरा कंडक्टर वन और ये है मेरा कंडक्टर टू. सो इसका ए वन लिखते हैं, इसको एल वन लिखते हैं, इसको ए टू लिखते हैं, इसको एल टू लिखते हैं, इसको लिखते हैं रो वन, इसको बोलते हैं रो टू. और इसका रेजिस्टेंस कितना, आर वन. और इसका रेजिस्टेंस कितना, आर टू. अभी अगर उनको मैंने सीरीज में कनेक्ट किया, ये वन ये टू, ये है आर वन ये है आर टू. मेरे को ये भी प्लस लगेगा तो मैं इसको हटा देता हूं, बाद में वो पैरेलल का लिख देते हैं. इफ आई हैव कनेक्टेड देम इन सीरीज देन व्हाट विल हैपन, यू सी व्हाट विल हैपन. इफ आई हैव कनेक्टेड देम इन सीरीज देन आर इक्विवेलेंट, पहले हम लिख के लेते हैं, आर इक्विवेलेंट विल बी इक्वल टू आर वन प्लस आर टू. और यहां पर मैं क्या करता हूं, ये जो ए वन ए टू है, इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, आर वन प्लस आर टू. देन वॉट आई कैन राइट फॉर आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट विल बी आर वन. ओके, वन मिनट, आर इज इक्वल रो इन टू एल अपॉन, यस करेक्ट, इट इज आर वन. आर वन का मतलब क्या, रो वन इंटू एल वन अपॉन ए वन प्लस रो टू इंटू एल टू अपॉन ए टू. सो ये बन गया आर इक्विवेलेंट. Now, if you want to calculate the row equivalent, if you want to calculate the row equivalent, so I will take case, special case. Okay. अगर उनका एल एन ए अगर कॉन्स्टेंट है, if L1 is equal to L2 and A1 is equal to A2, मतलब दोनों भी सेम है, तो क्या हो जाएगा, R equivalent will be rho1 L upon A plus rho2 L upon A. So R equivalent कितना बन जाएगा, R equivalent to rho1 plus rho2 into L upon A. और R equivalent को कैसे लिख सकते हैं, rho equivalent into L upon A, rho equivalent into L upon A. तो यहाँ पे आपका रो वन प्लस रो टू इंटू एल अपॉन ए. तो यहाँ पे
आपका रो इक्विवेलेंट आपको मिलेगा रो वन प्लस रो टू. सो दैट इज फॉर द सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ सेम कंडक्टर्स. अगर दोनों भी सेम है, कभी कभी वो दे सकते हैं L1 और L2 डिफरेंट है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन सेम है, तो उसमें क्या आएगा L1 इज इक्वल टू L2 बट नॉट इक्वल टू L2 बट A1 इज इक्वल टू A2 इज इक्वल टू A. तो उस केस में क्या आएगा R इक्विवेलेंट इज इक्वल टू रो वन L1 अपॉन A प्लस रो टू L2 अपॉन A. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा रो वन, हाँ यहाँ पे कैसे करेंगे रो वन L1 प्लस रो टू L2 अपॉन A मिल जाएगा. सो इन दिस वे वी कैन सॉल्व द प्रॉब्लम्स रिलेटेड विद द सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टर्स. ये पूरा नहीं है, इसमें भी आता है, लेकिन वो जब प्रॉब्लम आ जाएगा उस टाइम एट दैट पॉइंट वी विल ट्राई टू गो विथ. ओके, वंस द प्रॉब्लम विल कम ऑफ दैट कैटेगरी विल गो फॉर दैट. अभी देखते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन. तो पैरेलल में भी मैं अभी दो सेम लेता हूं ए एल रो वन, मटेरियल डिफरेंट मतलब, लेकिन मटेरियल डिफरेंट, और ये भी ए एल मटेरियल डिफरेंट लिया है, बाकी वो सेम लिया है क्योंकि आपको समझने के लिए अच्छा होगा. तो इसका R1 हो जाएगा, इसका R2 हो जाएगा. सपोज इनको मैंने पैरेलली कनेक्ट किया तो R इक्विवेलेंट कैसे बन जाएगा, R इक्विवेलेंट विल बी R1 R2 अपॉन R1 प्लस R2. इसको करके देखते हैं R1 कैसे आएगा, रो वन L अपॉन A इंटू रो टू L अपॉन A अपॉन R1, रो वन L अपॉन A प्लस रो टू L अपॉन A. और R इक्विवेलेंट कैसे लिख सकते हैं, रो इक्विवेलेंट इंटू L अपॉन A इज इक्वल टू ये तो कितना हो जाएगा रो वन रो टू इंटू एल अपॉन ए ब्रैकेट स्क्वायर अपॉन रो वन प्लस रो टू इंटू एल अपॉन ए. ये एक एल अपॉन है, एल अपॉन ए कट जाए. ओके, अभी तो ये सिंपल है, सेम है, इसलिए बाकी कुछ उसका चेंज नहीं हो जाए. अभी क्या होने वाला है, यहाँ पे ये आपका मिल जाएगा रो वन रो टू अपॉन रो वन प्लस रो टू, ये बन जाएगा आपका रो इक्वल. बट नाउ व्हाट हैपेंस व्हेन यू आर कनेक्टिंग दैट लाइक दिस, देन यू मे गेट समवेयर द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन विल इंक्रीज, एल विल बी कॉन्स्टेंट. सो एल विल केप्ट कॉन्स्टेंट एंड ए विल बी डबल. और जब सीरीज में कर देते हो उनको तो क्या हो जाएगा, ए कांस्टेंट रहेगा आपका, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, ए कांस्टेंट रहेगा और एल विल बी डबल. सो इन दिस केस व्हाइल कैलकुलेटिंग द रेजिस्टेंस ऑफ द और रेजिस्टिविटी और इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी वी विल यूज दिस टेक्निक. आई विल श्योरली एक्सप्लेन यू व्हेनेवर द थिंग्स विल बी द प्रॉब्लम्स विल बी ऑफ दिस कैटेगरी. आई विल बी टेकिंग द प्रॉब्लम्स ऑन डिपेंडिंग ऑन द resistivity for the series and parallel combination. So beta, in all we started with the aspect of the conductor, how is the current flowing through the conductor and what are the different characteristic of the conductor, current through the conductor. Then we went for the Ohm's law, all the aspects of resistance, resistivity, conductivity. Now there is one more concept, that is your mobility. Okay, so mobility मैंने आपको पढ़ाया था. Mobility के लिए आपको मैंने बताया था जितना उसका drift velocity ज्यादा हो जाएगा या कम हो जाएगा, drift velocity उसके depending on that we can say that how much that particular electron is mobile or immobile. So this will be our last point
फॉर लास्ट थिंग वी विल सी दिस. ओके, सो मोबिलिटी, पहले हम मोबिलिटी को डिफाइन करें. इट इज द ड्रिफ्ट वेलोसिटी पर यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड. इट इज द ड्रिफ्ट वेलोसिटी पर यूनिट इलेक्ट्रिक फील्ड. मोबिलिटी को कैसे पहचानते हैं? म्यू से लिखते हैं. ड्रिफ्ट वेलोसिटी कैसे लिखते हैं? वी डी अपॉन ई. नाउ हियर यू विल गेट द आइडिया दैट किसी भी कंडक्टर को अगर मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई किया, इफ आई अप्लाइड द इलेक्ट्रिक फील्ड टू एनी गिवन कंडक्टर, इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग इन द अपोजिट डिरेक्शन एज दैट ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड विद द ड्रिफ्ट वेलोसिटी. सो फॉर गिवन इलेक्ट्रिक फील्ड हाउ मच इज द ड्रिफ्ट वेलोसिटी, डिपेंडिंग ऑन दैट यू विल गेट हाउ मच द पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन इज मोबाइल और इमोबाइल. सो मोर इज वीडी, मोर इज द मोबिलिटी, एंड लेस इज वीडी, लेस इज मोबिलिटी. अगर उसका ड्रिफ्ट वेलोसिटी दिए हुए इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए ज्यादा है, देन द पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन इन द कंडक्टर विल सेड टू हैव मोर मोबिलिटी, वो ज्यादा मोबाइल है. और इफ इट इज लेस, देन इट इज लेस मोबाइल, इट इज कॉल्ड. ओके, ऐसा यूनिट कर देते हैं और बाद में हम क्लोज कर देते हैं लेक्चर को. ऐसा यूनिट क्या आएगा उसका? ऐसा यूनिट विल बी, देखो वीडी का आएगा मीटर पर सेकंड अपॉन इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या आएगा? न्यूटन पर कूलम, और वोल्ट पर मीटर भी आ सकते हैं, और मीटर पर सेकंड अपॉन वोल्ट पर मीटर. ओके, तो यहां से किया तो उसका यूनिट कितने ऐसा आएगा? मीटर कूलम अपॉन न्यूटन सेकंड. लेकिन ये हम ज्यादा यूज नहीं करते, ये हम ज्यादा यूज करते हैं. तो मीटर पर सेकंड इनटू, ये उसको उल्टा करते हैं, मीटर पर. सो मीटर स्क्वायर पर सेकंड पर वोल्ट, ये आएगा मोबिलिटी का एसआई यूनिट. सो माय डियर स्टूडेंट्स, दैट ऑल वाज अबाउट द मोबिलिटी. ऑल्सो वी हैव स्टडीड द रेजिस्टिविटी. तो इसके बाद इफ आई विल गेट सम टाइम आई विल हैव द प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन. टुडे आई विल ट्राई फॉर दैट प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन. ऑफकोर्स ये लेक्चर को देखने के बाद आप अपने नोटबुक में वो प्रॉब्लम सॉल्व करो, मैं आपको पीडीएफ भेजूंगा आज के आज, नहीं तो देखते कल देते. इन दिस स्पैन ऑफ 1-2 डेज आई विल बी टेकिंग द प्रॉब्लम सॉल्विंग सेशन. नाउ आफ्टर दिस we will go for studying the color code of the carbon resistor. Excuse me, what is it? Dalekas. 1 minute. It's okay. So now time does not permit me. Tomorrow I will start with that. That is the color code of a कार्बन रेजिस्टर. तो कल के लिए आप क्या करो, आपको एक सिंपल सा स्टेटमेंट याद करके रखना है. ओके, वो स्टेटमेंट क्या है? एकदम इंटरेस्टिंग है, आपको ये आज रिसाइट करना है और कल मेरा जो क्लास होगा उस क्लास के पहले वो उसको बोलना है मन में चार बार. स्टेटमेंट क्या है? बीबी रॉय ग्रेट ब्रिटेन वेरी गुड वाइफ. व्हाट इट इज? बीबी रॉय ग्रेट ब्रिटेन वेरी गुड वाइफ. तो कैसे लिखने का? बी बी रॉय, रॉय तो सरनेम होता है हमें, बी बी रॉय ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन की बी बी रॉय कैसी है? वेरी क्या? वेरी क्या? गुड. और क्या वेरी गुड? क्या कुक है? क्या वेरी गुड हस्बैंड है? क्या नहीं, वेरी गुड वाइफ है वो. तो ये आपको स्टेटमेंट ध्यान में रखना होगा और उसको क्या करना है,
इसको ऐसे, ये सब आपको ध्यान में रखना है। इसको बोलना है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9। तो आज आपको क्या रिसेट करना है, आपको रिसेट करना है बीबी रॉय ग्रेट ब्रिटेन वेरी गुड वाइफ, बीबी रॉय ग्रेट ब्रिटेन वेरी गुड वाइफ, कल के लिए ये आपको रिसेट करना है। सो टुमारो विल स्टार्ट विद द कलर कोड ऑफ अ कार्बन रेजिस्टर। टुडे इफ आई टाइम परमिट्स मी सम प्रॉब्लम्स ऑल्सो आई विल सॉल्व, इफ आई गेट द टाइम आई विल कन्फर्म यू। ओके, सो दैट्स ऑल फॉर द टुडे। थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग माई लेक्चर विद अ लॉट ऑफ कॉन्सेंट्रेशन। आई होप you understood everything. If you are having any doubts, any query, you may feel free to ask on my WhatsApp. Thanks a lot. Good day.